Hello dear students, very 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 good morning all of you. I am Chartered Accountant Pavan Gaukar and BCK ke andar Business Organization, the last chapter that we are catering and we have covered a fair bit of ground right from Apsys, Adani ki company se leke to humne last company kaun si padhi thi humne? If I am not wrong, Power Grid. Correct. So there are lots of companies to cater. Amazon से लेके L&T तक बहुत सारी companies हमने L&T तो definitely पढ़ लिया है, but Amazon से लेके Apple तक, Hewlett Packard तक ये सारी companies भी हमने करनी है. So guys, yes, company overview में आज हमारी first company है the stalwart company of India, the mother of all startups, the mother of an example when it comes to how can we build an empire on your own. The company is certainly Reliance, RIL, Reliance Industries Limited. So guys, let's check it out. By any chance, do you know who is the CEO of Reliance? By any chance, Mota Bhai. Correct. So guys, let's get started with Reliance Industries. Ajo, Reliance Industries Limited, RIL, incorporation year 1966. Ownership group is Reliance Group. Headquarters is Mumbai, Maharashtra, of course. And the chairman is, the CEO is, the present head is, the CMD is Mr. Mukesh Motabhai Ambani. CFO is Shrikant Venkatchari and Mr. Alok Agarwal. And yeah, there we go. This is the founder of Reliance. Founder of Reliance. Correct. Dhirubhai Ambani. So guys, let's study about what Reliance is. RIL, Reliance Industries Limited, is an Indian conglomerate holding company. Guys, do you remember this word conglomerate? अगर आपको ये वर्ड याद है तो मुझे बताइए आपकी कौन सी कंपनी के साथ हमने ये वर्ड इसके पहले एसोसिएट किया है. एनी क्लू? करेक्ट, द आंसर इज आईटीसी. तो स्टूडेंट्स ऐसे क्वेश्चंस का आंसर दे पा रहे हैं तो समझ लेना आप लोग रेडी हो नेक्स्ट लेवल के लिए. ठीक है, सो इंडियन कॉन्ग्लोमरेट होल्डिंग कंपनी, इट्स कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स इज इन मुंबई. इट इज वन ऑफ इंडियाज लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर कंपनीज. रिलायंस इज बिजनेस अक्रॉस इंडिया एंड एंगेज इन hydrocarbon exploration, production, energy, petrochemicals, textiles, natural resources, retail and telecommunication. और जब हम बात करते हैं number of shareholders की तो it has more than 30 lakh shareholders. The company has more than 30 lakh. अरे इतने लोग नहीं होंगे तुम्हारे शहर में जितने लोग, जितने shareholders है Reliance के पास. अच्छा, ये shares नहीं है, 30 lakh shares नहीं है, 30 lakh shareholders है. सोचो shares कितने होंगे. The company has more than 30 lakh shareholders. However, Ambani family holds approximately 52% of the total shares, whereas the remaining 48% shares are held by public shareholders. So guys, Ambani family holds approximately 52% of the total shares. Baki sab public ke paas hai. So guys, hame sabko pata hai ki, you know, the founder of Reliance is Dhirubhai Ambani, lekin thoda sa hum log better padhai karenge. धीरूभाई अंबानी के साथ ये भी इन्वॉल्व थे रिलायंस को बनाने के लिए. हु इज ही? लेट्स चेक इट आउट. करेक्ट, रिलायंस इंडस्ट्रीज वाज फाउंडेड बाय धीरूभाई हीराचंद अंबानी एंड हिज ब्रदर चंपकलाल दमानी इन 1960s एज रिलायंस कमर्शियल कॉर्पोरेशन. इन 66 रिलायंस टेक्सटाइल्स इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड वॉज इनकॉर्पोरेटेड इन महाराष्ट्र. इट एस्टैब्लिश्ड अ सिंथेटिक फैब्रिक मिल इन 1966 एट नरोदा इन गुजरात. सो गाइस, अगर आपने इस कंपनी के बारे में सुना होगा, अगर आपने ये सुना होगा, जुबा केसरी नहीं, ओनली विमल. ओनली विमल इज अबाउट व्हाट? विमल क्या है, प्रोडक्ट क्या है, बताओ. टेक्सटाइल. करेक्ट, कपड़े का प्रोडक्ट है. सो इन द कंपनी एक्सपांडेड इट्स बिजनेस इनटू टेक्सटाइल्स विद विमल बिकमिंग इट्स मेजर टेक्सटाइल ब्रांड इन लेटर इयर्स. द नेम ऑफ द कंपनी वॉज चेंज फ्रॉम रिलायंस टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज टू रिलायंस इंडस्ट्रीज इन 1985. और अगर आपको इस रिलायंस की स्टोरी और जानना है तो आपने ये मूवी जरूर देखनी चाहिए. विच मूवी इज दिस? गुरु. आप जरूर ये मूवी देखें. फिलोसफी देख लेते हैं रिलायंस की. आरआईएल एम्स टू टच द लाइव्स ऑफ द पीपल इन अ पॉजिटिव वे. आरआईएल बिलीव्स इन इंक्लूसिव ग्रोथ एंड यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट.
It is also depicted in the way it conducts its business. Growth and development are often defined conventionally in terms of net profit, revenue, and other financial performance. Mission: to continue growing as a responsible organization that believes in enriching the lives of those around it. It continues undertaking social initiatives in the area of education, healthcare, community infrastructure, skill enhancement, and social security. Guys, healthcare, education, community infrastructure. Give me one word. Guys, give me one word. Come on. CSR. What is CSR? Corporate social responsibility. तो गाइस CA foundation level पे CSR बस क्या है इसका idea मिल रहा है आपको? जब आप inter में जाओगे तो company law के अंदर CSR के लिए एक dedicated section ही है तुम्हारे पास, 10 पेज पढ़ने हमको CA inter में CSR को लेके जाओगे क्या वहां तक? जाओगे क्या? चलो हाउ, ठीक है. और रिलायंस का एक फंडा है, ग्रोथ इज एनर्जी, ग्रोथ इज वैल्यू, ग्रोथ इज हैप्पीनेस एंड ग्रोथ इज लाइफ. तुम लोग भी यार 12th पास हो गए, ग्रेजुएशन तो अपने आप हो ही जाएगा, तुमको तो पता ही है. फिर भी आ गया ना सुबह 8 बजे क्लास अटेंड करने के लिए. क्यों कर रहे हो इतनी मेहनत? क्या जरूरत है तुमको? सो जाओ यार चुपचाप. क्या कहते हो? क्यों कर रहे हो इतनी मेहनत? क्यों कर रहे इतनी मेहनत? क्योंकि हमें चाहिए क्या? व्हाट इज दैट? दैट इज ब्यूटीफुल वर्ड. That word is growth. ये सब कुछ जो हमारा चल रहा है ना, बस जिंदा तो है हम, आसानी से दो टाइम का खाना तो मिल ही रहा है अपने आप. क्यों कर रहे हैं हम इतनी मेहनत? हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं फॉर ग्रोथ. सो गाइस लेट्स चेक इट आउट हाउ बिग रिलायंस इज. गाइस पोर्टफोलियो ऑफ रिलायंस, रिलायंस कितना सब्सिडरीज? कितना? 81 सब्सिडरीज एंड 10 एसोसिएट कंपनीज. इतने शहर नहीं है श्रीलंका में जितनी कंपनी है रिलायंस की, ठीक है. चलो रिलायंस 81 सब्सिडरीज एंड 10 एसोसिएट कंपनीज. आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट डू यू मीन बाय सब्सिडरी एंड व्हाट डू यू मीन बाय एसोसिएट. बाय एनी चांस डू यू हैव एनी क्लू? चलो पोर्टफोलियो देख लेते हैं रिलायंस के. हर छोटे छोटे बिजनेस को हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो मेजर बिजनेसेस है रिलायंस के, तो रिलायंस इज इनटू रिटेल. रिटेल में इनके पास कौन से ब्रांड्स है? कुछ ब्रांड्स आपको जरूर पता होंगे. रिलायंस फ्रेश, सुना है रिलायंस फ्रेश? रिलायंस फ्रेश इज अबाउट आई गेस ग्रोसरी स्टोर, सुपरमार्केट, राइट? देन वी हैव रिलायंस फुटप्रिंट, देन वी हैव रिलायंस टाइम आउट. रिलायंस टाइम आउट इज अबाउट व्हाट? ये इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि हमें थोड़ा रिलायंस के बारे में पता भी है. देन रिलायंस डिजिटल, रिलायंस वेलनेस, रिलायंस ट्रेंड्स. रिलायंस ट्रेंड्स में क्या मिलता है? कपड़े मिलते हैं. ऑटोजोन, रिलायंस सुपर, रिलायंस स्मार्ट, रिलायंस आई स्टोर, रिलायंस होम किचन, रिलायंस मार्केट एंड रिलायंस कैरी ऑन ज्वेल्स एंड रिलायंस ज्वेल्स. सो गाइस उसके बाद रिलायंस लाइफ साइंसेस, एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन हाइड्रोकार्बन्स और कोल एक्सप्लोरेशन में है ये लोग. देन पेट्रोलियम एंड रिफाइनिंग. पेट्रोल बेचते हैं रिलायंस? रिलायंस के पेट्रोल पंप पे? रिलायंस पेट्रोकेमिकल्स, रिलायंस जियो. ओहो, हैव यू हर्ड अबाउट रिलायंस जियो एंड नेटवर्क 18? गाइज अगर आपने वायाकॉम 18 देखा होगा, वायाकॉम 18 सुना है? मूवी जब लगती है तो वायाकॉम 18 लिख के आता है. इनका प्रोडक्शन हाउस भी है खुद का, ठीक है. दे आर ह्यूज. सो हिस्ट्री चैनल, वायाकॉम, ईटीवी, कलर्स टीवी, सीएनएन, आईबीएन 7, आईबीएम लोकमत, ये सारे नेटवर्क 18 है. आप याद रखना, देखो आईबीएन 7, आईबीएन लोकमत, ये सारे जो है हर हर पावरफुल इंसान खुद का मीडिया जरूर रखता है. जेफ बेजोस से लेके तो मुकेश अंबानी तक, सबके पास कोई ना कोई मीडिया का जरिया है, ठीक है. सबके पास कोई ना कोई मीडिया का जरिया है. और एक बंदा है जिसमें बहुत ज्यादा झूल है, उसने ट्विटर ही खरीद लिया, तो नाउ ही कैन manipulate everything about himself on his own. Do you know that guy? Any clue? $44 billion? No? Twitter kisne kharida? Correct. And Reliance Textile is also its business. Competitive scenario हम लोग देखे तो RIL is a conglomerate. Conglomerate यानी ऐसी चीज जिसमें बहुत सारे business होते हैं. Conglomerate business which deals with both related and related products and business. Its different companies compete with different businesses for their different products and services. रिलायंस फ्रेश, रिलायंस फ्रेश,
रिलायंस फ्रेश सुपरमार्केट स्टोर है इनका, ग्रोसरी मिल जाती है यहाँ पे. इट कम्पीट्स विथ व्हाट? इट कम्पीट्स विथ सफल, इजी डे, डी मार्ट. डी मार्ट तो तुमने जरूर सुना होगा, बहुत सस्ती चीजें मिलती है वहां पे. स्पेंसर्स एंड रिलायंस ज्वेल कम्पीट्स विथ तनिष्क, नक्षत्र, जिली, मोयरा, करीना एंड रिवाज. ओके, सो दैट्स हाउ इट इज. रिलायंस इंडस्ट्रीज रैंक्ड 55th. ओ माई गॉड, मुझे लगता है अब तक की सबसे अच्छी रैंकिंग मिली है हमें देखने के लिए. क्या कहता हूं, रिलायंस इंडस्ट्रीज रैंक 55th ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन लिस्ट. एंड अगर हम लोग बेस्ट एम्प्लॉयर्स की लिस्ट देखें तो इट रैंक 52nd ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर्स लिस्ट. रिलायंस इंडस्ट्रीज अनाउंसेस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट इन पार्टनरशिप विद डेन नेटवर्क्स लिमिटेड एंड हैथवे केबल एंड डेटाकॉम लिमिटेड. सो गाइस, आपको क्या लगता है, एकदम जियो एक दिन में बनाए क्या यहाँ पे? जियो के लिए जो भी नेटवर्किंग चाहिए थी उसके लिए, जियो के लिए जो भी नेटवर्किंग चाहिए थी उसके लिए डेन नेटवर्क्स, हैथवे केबल और डेटाकॉम के साथ पार्टनरशिप करके ये सारी ऑप्टिक फाइबर केबल्स मिली है हमें इतने आसानी से, नहीं तो जियो नहीं बनता. Then Reliance announces strategic investment in Imbibe to form India's largest artificial intelligence based education program. So Imbibe MCQ के लिए गोल्ड है ये, ठीक है? Imbibe to form India's largest AI based education program. मुझे लगता है ये क्वेश्चन MCQ के लिए गोल्ड हो सकता है. Reliance ने ऑयल के लिए BP के साथ कोलैबोरेट किया है. BP यानी कौन? Blenders Pride. What is BP? भारत पेट्रोलियम. भारत पेट्रोलियम का लोगो ऐसा है, ये सिखाया मैंने तुमको. हाँ, अगर ये भारत पेट्रोलियम का लोगो है तो फिर ये किसका लोगो है? और गाइस कोई बात नहीं, इट इज ब्रिटिश पेट्रोलियम. आ जाओ, रिलायंस इंडस्ट्रीज एंड यूकेस बीपी पब्लिक कंपनी ब्रिटिश पेट्रोलियम लिमिटेड कंपनी हैव अग्रीड टू फॉर्म न्यू जेवी टू सेटअप 5,500 पेट्रोल पंप्स एंड रिटेल एविएशन टर्बाइन फ्यूल टू एयरलाइंस इन इंडिया. रिलायंस विल होल्ड 51% स्टेक इन न्यू जेवी जॉइंट वेंचर व्हाइल बीपी विल हैव रिमेनिंग 49%. सो गाइस, इन लोगों का जेवी है फॉर पेट्रोल पंप्स एंड रिटेल एविएशन टर्बाइन फ्यूल. बीपी के साथ इनका जेवी है, ये अच्छा क्वेश्चन है, जिसमें रिलायंस होल्ड्स 51% स्टेक. देन अरामको रिलायंस के साथ इनका भी, आ जाओ. सऊदी अरामको एंड रिलायंस इंडस्ट्रीज साइंड एन नॉन बाइंडिंग लेटर ऑफ इंटेंट इन अगस्त 2019 टू अक्वायर 20% शेयर इन ऑयल टू केमिकल डिवीजन ऑफ रिलायंस इंडस्ट्रीज वैल्यूड एट $75 billion, वन ऑफ द लार्जेस्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन इंडिया. सो जो सऊदी अरामको है, ये अगर हम लोग देखें व्हेन इट कम्स टू देयर रेवेन्यू, इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड, वन ऑफ द बिगेस्ट. इन्होंने रिलायंस ऑयल टू केमिकल डिवीजन में इन्वेस्ट किया है $75 billion, वन ऑफ द लार्जेस्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स इन इंडिया. गाइस टेल मी, कौन से कंपनी से डील हो रहा होगा? जस्ट टेल मी, कौन से कंपनी से डील हो रहा होगा? क्लाउड कंप्यूटिंग में हर बिजनेस को जाना है. हु इज ही बाय द वे? सत्य नडाया, सुंदर पिचाई, बोलो. द आंसर इज करेक्ट, ही वॉज सत्य नडेला, द सीईओ ऑफ माइक्रोसॉफ्ट. रिलायंस एंड माइक्रोसॉफ्ट announced a partnership to accelerate digital transformation in India. Under the deal, Reliance will bring in Azure Cloud on Jio network targeting the enterprise and business users seeking a technological gift. To Microsoft kya hua? India ka digital transformation ke liye partnership hui hai Reliance ki Microsoft ke saath, aur jo cloud computing mein hai
आपने तो सुना ही होगा दैट एवरीथिंग इज ऑन क्लाउड, काफी सारी सर्विसेज क्लाउड में ट्रांसफर हुए। ये जो हम लोग हार्ड डिस्क मेंटेन करते हैं ये ऑब्सोलीट डिवाइस हो जाएगा कुछ दिनों बाद, सबके पास अपना अपना क्लाउड स्टोरेज होगा। व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू, अज़्योर क्लाउड नाम का कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट का, उन्हीं के साथ इन्होंने पार्टनरशिप करी है रिलायंस ने। ऑल्सो जब हम फ्लाइट में बैठते हैं तो हमें इंटरनेट नहीं मिलता, तो बेसिकली डोमेस्टिक फ्लाइट्स में इंटरनेट अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन इंटरनेशनल फ्लाइट्स में अवेलेबल होता है। और हम जिस लेवल के इंटरनेट एडिक्ट है हमें इंटरनेट चाहिए चाहिए। क्या कहते हो, चाहिए कि इंटरनेट? तो फ्लाइट के अंदर हमें इंटरनेट मिले इसके लिए एरोमोबाइल नाम की कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है जियो ने। जियो पार्टनर्स विद एरोमोबाइल टू लॉन्च इंडियाज फर्स्ट इन फ्लाइट मोबाइल सर्विसेस। सो गाइस ये सारी कंपनीज इंपॉर्टेंट हो जाती है ये नाम याद रखने के लिए एटलीस्ट। और एग्रीगेट सिल्वर लेक इन्वेस्टमेंट ऑफ 9375 करोड़ फर्दर एंडोर्सेस रिलायंस रिटेल वेंचर टू ट्रांसफॉर्म इंडियन रिटेल। सो 9375 करोड़ सिल्वर लेक इन्वेस्टमेंट ने भी अलग अलग रिटेल स्टोर में इन्वेस्ट किया है। ओके, अर्नव का सवाल है, सर जैसे रिलायंस की रैंकिंग 52nd है वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयज की लिस्ट में, तो फोर्ब्स की लिस्ट बेस्ट एम्प्लॉयज की लिस्ट में कितने कंपनीज की बनती है? सो गाइस मुझे बताइए लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन की लिस्ट कितने कंपनीज की बनती है? बेस्ट एम्प्लॉयज की लिस्ट भी 2000 कंपनीज की ही बनती है। ऑलराइट, सो दैट्स ऑल अबाउट रिलायंस इंडस्ट्रीज। एक छोटा सा इंफॉर्मेशन बबल है, व्हाई डू वी हैव लिमिटेड रिटर्न आफ्टर द कंपनीज नेम, क्या हमने पिछले लेक्चर में कर लिया था? सो गाइस आपकी लायबिलिटी लिमिटेड होने के लिए आप लिमिटेड ऐड करते हो, और जो कंपनीज पब्लिक से पैसा उठाने की कोशिश करती है उनको प्राइवेट लिमिटेड नहीं लिमिटेड लगाना पड़ेगा अपने नाम के आगे। सो गाइस दैट्स ऑल अबाउट रिलायंस। उसके बाद SBI स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, बाय एनी चांस एनी वन ऑफ यू हैव एनी आइडिया SBI का पुराना नाम? SBI का पुराना नाम जैसे आईटीसी का पहला नाम क्या था आईटीसी का? इंपीरियल टोबैको कंपनी, फिर वो चेंज हुआ इंडियन टोबैको कंपनी में और अब है वो आईटीसी, करेक्ट? वैसे एसबीआई का पुराना नाम, अदवे यू सेड समथिंग, आई हर्ड समथिंग, करेक्ट, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया थी है। सो जैसे आप इंपीरियल ये वर्ड यूज होगा अंग्रेजों का होगा ये, बोलो, या ब्रिटिश नेम इट इज। चलो लेट्स चेक इट आउट, एसबीआई इनकॉर्पोरेशन ईयर गाइस इट वेज बैक टू 1806, हेडक्वार्टर्स इज इन मुंबई, चेयरमैन इज मिस्टर दिनेश कुमार खारा, ही इज द चेयरमैन, और जो हेड है सीसी शेट्टी, अश्वानी भाटिया, अश्विन कुमार तिवारी, स्वामीनाथन जे, इतने सारे कैसे? सो गाइस इतने सारे कैसे, हमारे मॉड्यूल में सिर्फ इतना दिया है कि ये उन कंपनी के एमडी है सीसी शेट्टी, अश्वानी भाटिया, अश्विन कुमार, तो ये अलग अलग एरियाज के मैनेजिंग डायरेक्टर्स है। रिटेल और डिजिटल बैंकिंग के सीएस शेट्टी, कॉर्पोरेट बैंकिंग ग्लोबल मार्केट अश्वानी भाटिया, इंटरनेशनल बैंकिंग एंड टेक एंड सब्सिडीज अश्विन कुमार तिवारी, एंड जे स्वामीनाथन फॉर रिस्क कंप्लायंस एंड असेट रिजोल्यूशन के लिए मैनेजिंग डायरेक्टर है। तो गाइस ये थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज है, मुझे नहीं लगता आपको ये पूछेंगे, बट जस्ट टू क्लियर किसी स्टूडेंट के दिल में रह जाएगा इतने सारे मैनेजिंग डायरेक्टर्स कैसे ऐसे हैं। सो एनसीएफओ इज मिस्टर चरणजीत सुंदर सिंह अट्टारा, सॉरी सुंदर नहीं सुरेंदर। कंपनी इंट्रोडक्शन, लेट्स चेक इट आउट द कंपनी इंट्रोडक्शन ऑफ एसबीआई। SBI is an Indian multinational public sector banking and financial services government-owned corporation. SBI is actively involved since 1973 in non-profit making activity called as community service banking. So guys, इतना सारा पैसा बनाती है SBI कि 1973 से community service banking में involved है. SBI has 14 regional hubs and 57 zonal offices and are located in important cities throughout India. It has more than 14,000 branches. कितना? 14,000 branches.
अगर मैं आपको करंट सिनारियो बताऊं, अगर मैं आपको करंट सिनारियो बताऊं SBI का, तो इट हैज मोर देन 24,000 ब्रांचेस राइट नाउ. इट हैज मोर देन 58,500 ATMs, इंक्लूडिंग 191 फॉरेन ऑफिसेस स्प्रेड अक्रॉस 36 कंट्रीज. इट इज द लार्जेस्ट बैंक एंड फाइनेंशियल सर्विस कंपनी इन इंडिया बाय एसेट्स. SBI इज द बैंकिंग बेहमोथ. बेहमोथ यानी someone who is very big and has 20% of the market share in deposits and loans amongst the Indian commercial bank. Guys, deposit mein kitna percent market share hai SBI ka? 25%. Sorry, 20%. Iska matlab har panchwa loan kaun de raha hai? SBI. Yani agar 5 logon ko loan diya hai to usme se 5 mein se ek loan kisne zarur diya hoga? SBI ने. SBI is so big. थोड़ा हिस्ट्री देखते हैं. SBI started as what? क्या है? देखो तो क्या नाम है? Imperial Bank of India. ठीक है. और Imperial Bank of India कैसे बना? चलो देखते हैं. The bank traces its ancestry to British India through the Imperial Bank of India in 1806 of बैंक ऑफ कैलकटा, मेकिंग इट द ओल्डेस्ट कमर्शियल बैंक इन इंडियन सबकॉन्टिनेंट. उसके बाद बैंक ऑफ मेड्रास मर्ज विद अदर टू प्रेसिडेंसी बैंक्स, दैट इज इन ब्रिटिश इंडिया, दैट इज बैंक ऑफ कैलकटा एंड बैंक ऑफ बॉम्बे टू फॉर्म इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया विच इन टर्न बिकेम SBI इन 1955. सो गाइस, इंपीरियल बैंक किससे बना? बैंक ऑफ बंगाल, बैंक ऑफ कैलकटा, बैंक ऑफ मेड्रास एंड बैंक ऑफ बॉम्बे. और फिर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया आखिर में कन्वर्ट होके बना SBI. Government of India owned the Imperial Bank of India in 1955 with RBI taking 60% stake and renamed it as State Bank of India. So in 2008, government took over the stake held by RBI. So guys, 1955 mein this was the logo. एकदम आप समझ रहे हो ना? समझ रहे हो आप logo वैसा क्यों है? और SBI के अंदर भी बहुत ज़्यादा उन्होंने मेहनत नहीं करी. Okay. 1970 से 2017 तक दिस वॉज द लोगो, द बैंकर टू एवरी इंडियन, एंड SBI का दिस इज द करंट लोगो. सो गाइस, नॉट मच वर्क इज डन, बट हाँ फिर भी थोड़ा सा मुझे लगता है क्या कोशिश की जा रही है इस लोगो में. कुछ नजर आ रहा है आपको? एनी क्लू दैट यू कुड फाइंड? करेक्ट करेक्ट गाइस, आपका आपकी सारी पूंजी हमारे साथ सेफली लॉक्ड है, ऐसा बताने की कोशिश की जा रही है, ऐसा मुझे लगता है. दिस इज द लॉक एंड की होल बताने की कोशिश की जा रही है. फिलोसॉफी देखते हैं. फिलोसॉफी क्या है? लंच फर्स्ट. व्हाट इज द फिलोसॉफी? ऐसा नहीं है, अच्छे वो लोग. फिलोसॉफी विजन, माय SBI, माय लंच फर्स्ट, सॉरी माय कस्टमर फर्स्ट एंड माय SBI फर्स्ट इन कस्टमर सेटिस्फेक्शन. वेरी नाइस. क्या लगता है आपको, विजन एकदम सही है इनका? सर विजन है ना, वो फ्यूचर है ना सर, वो कर रहे हैं वो मेहनत. मिशन, वी विल बी प्रॉम्प्ट पोलाइट एंड प्रोएक्टिव विद आवर कस्टमर्स, विल स्पीक द लैंग्वेज ऑफ यंग इंडिया, वी विल क्रिएट प्रोडक्शन सर्विसेज दैट हेल्प आवर कस्टमर्स अचीव द गोल्स, वी विल गो बियॉन्ड द कॉल ऑफ ड्यूटी ओ माई डॉग्स टू मेक अ कस्टमर्स फील वैल्यूड. इस काउंटर पे जाओ, उस काउंटर पे जाओ, अभी लंच टाइम है, कल आओ, अभी होगा ही नहीं, ऑनलाइन करो, ऑफलाइन करो, जाने दो. वी विल बी द सर्विस ऑफ इवन इन द रिमोटेस्ट पार्ट ऑफ द कंट्री. हाँ, दिस इज वेरी ट्रू. आपको कोई भी गांव में चले जाओ छोटे छोटे, आपको SBI मिल जाएगा. दे विल बी गिविंग सर्विस यू देयर. वी विल ऑफर एक्सलेंस इन सर्विसेज टू दोज अब्रॉड एज मच एज वी डू दोज इन इंडिया. वी विल इम्बाइब स्टेट ऑफ आर टेक्नोलॉजी टू ड्राइव एक्सलेंस. सो गाइस, ऑनेस्टली बताऊं मैं आपको, SBI के एम्प्लॉयज को एटीट्यूड आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा क्योंकि आप ICICI HDFC के जमाना देखे हो, बट गाइस व्हेन देयर वाज नथिंग देयर वाज SBI एंड उनका रीच बहुत अच्छा है. अगर आप नंबर चेक करोगे ATMs के और ब्रांचेस के, तो 2,000-3,000 ब्रांचेस है ICICI HDFC के, वहां पे SBI की कितनी ब्रांचेस है? हमारे सिलेबस के हिसाब से 14,000 ब्रांचेस है. सो गाइस, इट इज रफली 5 टाइम्स बिगर देन एनी अदर बैंक इन इंडिया. पोर्टफोलियो, SBI's production services are related to segments like personal banking, NRI banking, non-resident Indian, agriculture, international corporate, SME, small and medium enterprises, group companies, government business and interest rate services. So that's, ये तो हर bank देती है, इसमें कुछ नया नहीं है.
इनकी सब्सिडरीज और नॉन बैंकिंग सब्सिडरीज देखते हैं। सब्सिडरीज पहले देखते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मॉरिशस सब्सिडरी इनकी, एसबीआई श्रीलंका, इंडो नाइजीरियन मर्चेंट बैंक, एसबीआई नेपाल, कमर्शियल बैंक ऑफ इंडिया मॉस्को, पीटी बैंक इंडो मोनेक्स इंडोनेशिया। नॉन बैंकिंग सब्सिडरी एसबीआई कैपिटल मार्केट्स, एसबीआई फंड मैनेजमेंट, एसबीआई फैक्टर्स एंड कमर्शियल सर्विसेज, एसबीआई कार्ड एंड पेमेंट सर्विसेज, एसबीआई डीएफएचआई लिमिटेड, लाइफ इंश्योरेंस एंड जनरल इंश्योरेंस। ये क्या हर बैंक इंश्योरेंस बिजनेस में होती ही है क्या? होती है हर बैंक इंश्योरेंस बिजनेस में, देखा है आपने? नहीं होती है, ऑलमोस्ट हर बैंक है। इफ यू रिमेंबर एक्सिस बैंक भी इंश्योरेंस में, वो तो बनी ही इंश्योरेंस है। डू यू रिमेंबर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, आईसीआईसीआई लाइफ, एचडीएफसी लाइफ, एचडीएफसी एर्गो, इनके पास इतना पैसा है कि इंश्योरेंस बिजनेस ये जरूर करते हैं। ओके राधर देखो ना, हर अलग दूसरा बिजनेस है इनके पास, कैपिटल मार्केट, फंड मैनेजमेंट, फैक्टर, कार्ड्स। एनीवे SBI ranked 110th in the Forbes World's Largest Public Corporation List 2021. So guys, इनकी rankings भी बहुत बेहतरीन है, 110th, और World's Best Employer List, it ranked 119th in the Forbes World's Best Employer List 2021. SBI and National Investment Infrastructure Fund joined hands to provide a greater thrust to infra financing. During 18-19, SBI has extended finance assistance to about 51,000 crores to 47 infra projects. SBI approves sale of 4% stake in SBI General Insurance to access new opportunities. AIF 1, AIF is alternate investment fund, and PI opportunities and fund 1 valuing SBI General Insurance at over 12,000 crores in September 2018. So guys, General Insurance business mein inhone 12,000 crore ka business kiya, inka value itna zyada hai. SBI inaugurated Swachh Belur Math project. So guys, ये जो Swachh Belur Math है, इनका भी CSR से related है, तो that is how. Basically, इन्होंने बेलूर नाम के गांव में बहुत सारे toilets बनाए हैं, तो basically again it's a CSR project. SBI announces successful pricing of inaugural USD denominated public green bond for $650 million. Basically, they are huge. End of the story. So that's SBI. What is their main? It is the banker to every Indian. Aur unka vision kya hai? My SBI, my customer first, and my SBI first in customer satisfaction. So that's all about SBI. We move on to the next company, and next company is, guess what? Okay, so guys, we move on to the next Indian behemoth, Indian conglomerate, and that is Tata, and the incorporation here dates back to 1868. BCK ke first chapter mein 1907 diya hai, wo us chapter ke liye sahi hai, ye chapter ke liye sahi hai. Okay, so guys, incorporation here 1868, ownership group is Tata Group, the headquarters is Bombay House, Mumbai, Maharashtra, India, and the present head is Mr. Natarajan Chandrasekaran. He is the chairman and CMD, and the chief financial officer is Yaruch Noshir Kapadia. So agar hum log dekhe, so Tata Sons Private Limited is a conglomerate holding company. Again, the word conglomerate is used. Conglomerate, ye word iske pehle kisse juda hua hai? Reliance, ITC, and of course now Tata. So guys, whenever there's a very diversified portfolio, we call it as a conglomerate company of Tata Group, and holds the bulk of shareholding of these companies. In India, it is the largest conglomerate. Tata Group in global enterprise headquartered in India comprise over 100 independent operating companies. The group operates in more than 100 countries across 6 continents. The chairman of Tata Sons have traditionally been the chairman of Tata Group. Tata Sons is the principal investment holding company and the promoter of Tata companies. Chairman of Tata Sons have traditionally been the chairman of Tata Group. So guys, let's check out the philosophy of Tata. Yeah, they have always been value driven. The values continue to direct the growth and business of Tata companies. The 5 core Tata values underpinning the way we do business are pioneering, yani har cheez nayi banane ki koshish karna, mujhe ek baat bataiye, kya Tata electricity banata hai? Just to know. Yes, we have a portfolio named Tata Power. Yes,
करेक्ट, मुंबई में रिलायंस पावर, टाटा पावर. सो गाइस, टाटाज वर द वन हु गॉट इलेक्ट्रिसिटी टू इंडिया. टाटाज वर द वन हु गॉट इलेक्ट्रिसिटी इन टू इंडिया. और इलेक्ट्रिसिटी कैसे मैन्युफैक्चर होगा, उसका जो भी कैपिटल गुड्स की रिक्वायरमेंट है वो जर्मनी से टाटाज ने लाई है. सो गाइज, दे आर द फर्स्ट इन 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 इंडिया व्हेन इट कम्स टू डूइंग एवरीथिंग विच इंडिया नेवर हैड. पायोनियरिंग, इंटेग्रिटी, ठीक है, इंटेग्रिटी, एक्सलेंस, यूनिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. मिशन टू इंप्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ कम्युनिटीज वी सर्व ग्लोबली थ्रू लॉन्ग टर्म स्टेक होल्डर वैल्यू क्रिएशन बेस्ड ऑन लीडरशिप विथ ट्रस्ट. सो दे हैव 29 पब्लिकली लिस्टेड टाटा एंटरप्राइज. दे हैव 29 पब्लिकली लिस्टेड टाटा एंटरप्राइजेस. 29 एमसीक्यू गोल्ड. ये सारे बिजनेस, यू नेम इट, इट्स देयर. विस्तारा से लेके वोल्टस तक, कैसा डेकोर से लेके टाइटन तक, टाटा कैपिटल से लेके जैगुआर तक, टाइटन, टाटा एआई लाइफ इंश्योरेंस. व्हेन यू हैव मनी यू आर डेफिनेटली इनटू इंश्योरेंस बिजनेस. एवरीथिंग इज अंडर द सन इज व्हाट इज द बिजनेस ऑफ टाटा. सो गाइस, अगर हम लोग देखें तो इनके जो सेक्टर्स है उसमें सबसे पहले तो कम्युनिकेशंस, एनआईटीएस, देन सर्विसेज, होटल्स वगैरह भी होते हैं क्या टाटा के? टाटा के होटल्स होते हैं? द ताज ग्रुप, द इंडियन होटल्स ग्रुप, ठीक है, सर्विसेज में भी है ये. फाइनेंशियल सर्विसेज लाइक इंश्योरेंस, कैपिटल, एसेट मैनेजमेंट, इस बिजनेस में भी है ये. देन कंज्यूमर एंड रिटेल में भी है ये. डिफेंस एंड एरोस्पेस में भी है टाटाज. मैन्युफैक्चरिंग में तो है ही टाटा हिताची, टाटा स्टील, टाटा मोटर्स, जैगुआर एंड वॉट नॉट. एंड द लास्ट वन, रियलिटी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर. रियलिटी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर यानी क्या? रिलेटेड टू बिल्डिंग्स, अपार्टमेंट्स एंड बिग प्रोजेक्ट्स. सो गाइस, दे आर इनटू एवरीथिंग. रैंकिंग अगर देखे बिजनेस इन न्यूज, टाटा की रैंकिंग, टाटा मोटर्स की रैंकिंग, इन्होंने हर कंपनी की अच्छी रैंकिंग बताने की कोशिश करी है. वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कंपनीज में टाटा मोटर्स रैंक 784th. लार्जेस्ट टाटा मोटर्स की रैंकिंग है ये, टाटा ग्रुप की नहीं. देन टीसीएस की रैंकिंग, टीसीएस रैंक 322nd इन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन लिस्ट. टाटा स्टील रैंक 939th in the Forbes World's Largest Public Corporation List 2021. And Tata Group ki ranking hai 4746th on the Forbes World's Best Employers List 2021. So guys, thoda sa dhyan rakhna, agar jo log mehnat kar rahe hai isko yaad karne ke liye, Tata Group ki Best Employers ki ranking hai, aur Largest Public Corporation mein we have Tata Steel ka ranking 939th, we have TCS ka ranking 322nd, and we have टाटा मोटर्स का रैंकिंग 784th. तो थोड़ा सा इस बात पे ध्यान रखिए. द टाटा ब्रांड हैज एंटर्ड द लिस्ट ऑफ टॉप 100 मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड्स अकॉर्डिंग टू ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2019 रिपोर्ट रिलीज एट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इन डेवोस. द टोटल वैल्यू ऑफ ब्रांड टाटा इंक्रीज 37% टू 19.5 बिलियन इन 2019 फ्रॉम 14.2 बिलियन अ ईयर अगो. द मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑफ ऑल 28 लिस्टेड टाटा कंपनीज रोज टू 10.88 ट्रिलियन as of Feb 2019. So guys, when it comes to market capitalization, sari companies ka agar hum log jod de, to it is 10.88 trillion. So is that huge? So billion sunte hi hamara dimag kharab ho jata hai. Inka market cap dekhoge, to it's 10.88 trillion. Market capitalization ka formula main aapko finance, market aur commodity terminology mein sikha chuka hun. Agar aapko click nahi hua, to zarur wo chapter open karke dekhe. Aap dekhenge, टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड. ऑब्जर्व द वर्ड प्राइवेट लिमिटेड. है क्या प्राइवेट लिमिटेड? टाटा इज अ लिस्टेड, टाटा की लिस्टेड है कंपनीज, लेकिन टाटा सन जो है वो प्राइवेट लिमिटेड है. मेंशन्ड आफ्टर द नेम, दिस मींस दैट द कंपनी इज अ प्राइवेट कंपनी एंड इट डज नॉट हैव एनी शेयर ट्रेडेड ऑन स्टॉक एक्सचेंज. इट इज ओन्ड प्राइवेटली बाय टाटा ग्रुप. सो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड इज अ प्राइवेट कंपनी. टाटा सन्स Private Limited is a private company. So Tata Group owns Tata Sons Private Limited privately. Uske share listed nahi hai. So guys, that's all about Tata, the biggie. We move ahead. Let's have the company overview of another company. That is Wipro. So guys, Wipro ke baare mein thoda main pehle hi bata chuka hun. Wipro started in 1945. Aa jaiye. Incorporation 1945. The headquarters is in Bangalore. Present head is Mr. Rishad Premji. And the present head is Mr. Rishad Premji, is the chairman and MD. And the CEO is Thierry Delaporte.
एंड सीएफओ इज जतिन दलाल. सो गाइस अगर हम लोग देखें तो विप्रो पहले से ही विप्रो था जो वो कर रहा है इतना बड़ा था. चलो देखते हैं. विप्रो लिमिटेड इज अ ग्लोबल आईटी. ओ माय गॉड विप्रो इज इनटू व्हाट व्हाट दे आर सेइंग. सो आईटी कंसल्टिंग आउटसोर्सिंग कंपनी विथ लैंड्स इन 175 प्लस सिटीज अक्रॉस सिक्स कॉन्टिनेंट्स. इट हैज ओवर 55 डेडिकेटेड इमर्जिंग टेक सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस दैट एनेबल्स इट टू हार्नेस द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फॉर डिलीवरिंग बिजनेस कैपेबिलिटी टू क्लाइंट. Wipro is globally recognized for its innovative approach towards delivering business value and its commitment to sustainability. Wipro champions optimized utilization of natural resources, capital and talent. So, क्या है Wipro की कहानी? Let's check it out. The Wipro, the company, was incorporated on 29th December 1945 in Amalner, a small town in Jalgaon. तो guys, Jalgaon के एक छोटे से जलगांव के भी एक छोटे से शहर में अमलनेर में इनकॉर्पोरेट हुई है कंपनी. और पहले अगर आप देखोगे तो ये सनफ्लावर है, तेल बनाती थी ये कंपनी. वेस्टर्न इंडिया पाम रिफाइंड ऑयल लिमिटेड इसका नाम था. अंडर द ट्रेड नेम किसान सनफ्लावर एंड कैमल द ईयर 1930. सो गाइस पहले किसान सनफ्लावर और अलग अलग ट्रेड नेम्स में ये तेल बेचते थे. The year 1980 marked the arrival of Wipro in IT domain. In 1982, the name was changed from Wipro Products Limited to Wipro Limited. So guys, तेल बनाने से लेके एक software giant बनने तक की कहानी है Wipro. अच्छा, काफी सारी और भी चीजें बनाती है IT के अलावा ये. चलो देखते हैं. ये guys, it started with this वनस्पति घी, baby oil बनाते थे पहले. विजन क्या है इनका? टू बी अमंग्स द टॉप 10 ग्लोबल आईटी एंड बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग. सो गाइस अब तेल बनाना इनके विजन में ही नहीं है, हमको टॉप 10 आईटी बिजनेस में जाना है. मिशन टू हेल्प क्रिएट अ न्यू काइंड ऑफ प्रोफेशनल सर्विसेज फर्म दैट वर्क्स विद बोथ बिजनेस एंड आईटी एग्जीक्यूटिव्स टू इनोवेट एंड डिलीवर एंड टू एंड सॉल्यूशन दैट क्रिएट मेजरेबल वैल्यू टू आवर क्लाइंट्स. पोर्टफोलियो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज इन विच कंपनी डील्स आर इन एनालिटिक्स, डिजिटल क्लाउड एप्लीकेशन, बिजनेस आउटकम, बिजनेस प्रोसेस कंसल्टिंग, एंटरप्राइज आर्किटेक्चर, इको एनर्जी, इन्फॉर्मेशन मैनेजमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, मैनेज सर्विसेज, मोबिलिटी, ओपन सोर्स एंड प्रोडक्ट इंजीनियरिंग. तो इसमें ये काफी सारी चीजें जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स एंड ऑल है, आईओटी कहते हैं इसको. ये आईओटी इज द न्यू बिग थिंग कमिंग. जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग वॉज द बिग थिंग टिल 2020, वैसी क्लाउड कंप्यूटिंग 2020 तक का सबसे बड़ा चीज था. तो आगे जाके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस along with IoT is the new biggie. यानी हम लोगों को 2030 तक क्या देखना है, IoT को बढ़ते हुए देखना है. IoT क्या है ये मैं आपको पढ़ाऊंगा CA Inter में. EIS Enterprise Information System and Strategic Management नाम का सब्जेक्ट है वहां. बट क्या आप CA Inter में जाएंगे ये सवाल है. जाओगे क्या? Let's check it out. Wipro Group of Companies, Western India Products Limited, then Wipro Customer Care and Lighting, Wipro Infrastructure Engineering, Wipro GE Medical System. So guys, they are not into just software manufacturing. They are into customer care, lighting, medical system, infrastructure engineering. They are big. Ranking, dekho aap. Wipro ranked 769th on the Forbes World's Largest Public Corporation List 2021. Also, it is a member of NASDAQ. Okay. It is recognized as a leader in, it is a member of NASDAQ Global Sustainability Index as well as Dow Jones Sustainability Index. NASDAQ kya hai? American Stock Exchange hai. Wipro recognized as a leader in AI consultancy by Global Research Advisory Forrester Research Incorporation for 2019. Wipro ranked among the HFS top, HFS is a company, top finance and accounting service providers, energy service providers and global AI services of 2019. Ab dhyan se padho. In 2019, 32.31 crore equity shares of 2 rupees each were bought back. 2 rupay ka jo ek share tha, wo kitne mein kharida unhone? Dekho to kitne mein kharida hai? जो एक शेयर 2 रुपए का था उन्होंने कितने में खरीदा है, वापस बायबैक किया कितने में? 325 रुपीज में खरीदा है. सो गाइस 10,500 करोड़ में उन्होंने 32,000 करोड़ शेयर्स खरीदे हैं. सो गाइस एक 2 रुपए का शेयर 325 रुपए मिल रहा है, कितना परसेंट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हुआ? कैलकुलेटर में आएगा नहीं तुम्हारे. चलो आगे बढ़ते हैं. सो गाइस दैट वॉज ऑल अबाउट विप्रो. इट्स अ स्टोरी. यानी आप देखना कभी भी लाइफ में, हम लोग स्टार्ट कहीं और से करते हैं, हम लोग एंड कहीं और पे करते हैं, और जब तक के एंड अच्छा ना हो समझ लेना एंड है नहीं. ठीक है?
तो आपके साथ भी पढ़ाई करते हो तो ऐसा जरूर होता होगा कि यार दिस इज नॉट वर्किंग आउट द वे आई एक्सपेक्टेड इट टू बी. काफी स्टूडेंट्स के ट्वेल्थ में बहुत अच्छे मार्क्स होते हैं और सीए में आने के बाद अचानक से दे फाइंड देमसेल्व्स नोवेयर टू रीच. रिलैक्स, कीप वर्किंग. ट्वेल्थ में हम लोग 90% स्कोर करने की कोशिश करते थे. चार्टर्ड अकाउंटेंसी में 90% स्कोर होते नहीं है, अमूमन ज्यादा होते नहीं है स्कोर. हम लोग कोशिश जरूर करते लेकिन उतना हो नहीं पाता. तो खुद से ज्यादा नाराज नहीं होना, गो विद द फ्लो, बस पढ़ते रहो. रिजल्ट के बारे में नहीं सोचना जब हम पढ़ाई करते हैं. ऑलराइट, एनीवे, कंपनी ओवरव्यू, लेट्स मूव आउट. एक और कंपनी के बारे में पढ़ते हैं. दो ही कंपनीज बची हमारी इंडियन कंपनीज में और ये है गेल. गेल क्रिस गेल का कंपनी है. ट्रू और फॉल्स? थैंक यू, दैट्स सो एडमायरेबल, गुड नॉलेज. तो गेल, ये इसका लोगो देखो और मुझे बताओ कि क्या बनाते होंगे ये. सर तो पता नहीं चल रहा सर क्या बनाते होंगे ये, बट मैं पूरी ये जरूर मुझे हाथ हाथ नजर आ रहा है और पता नहीं ये क्या है. हाँ, सो गेल इज गैस इंडिया लिमिटेड. ठीक है, तो चलो देखते हैं गेल का खेल या तेल का खेल, सॉरी देखते हैं. गेल 1984 ओनरशिप ग्रुप इज मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस. हेडक्वार्टर्स इज न्यू दिल्ली. चेयरमैन इज मिस्टर मनोज जैन. प्रेजेंट हेड दैट इज एमडी एंड सीईओ इज ऑल्सो मिस्टर मनोज जैन. फाइनेंस डायरेक्टर इज मिस्टर ए के तिवारी सीएफओ. जब आप देखोगे तो फाइनेंस डायरेक्टर मोस्टली सीएफओज होते हैं और मोस्टली ये चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी होते हैं. गेल इज द लार्जेस्ट स्टेट ओन्ड नेचुरल गैस प्रोसेसिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी इन इंडिया. इट इज इंडियाज प्रिंसिपल गैस ट्रांसमिशन एंड मार्केटिंग कंपनी. इट हैज फॉलोइंग बिजनेस सेगमेंट्स: नेचुरल गैस, लिक्विड हाइड्रोकार्बन, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ट्रांसमिशन, पेट्रोकेमिकल, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन, एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन. गेल तेल एंड इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन. गेल वॉज एनफोर्स विद महारत्न स्टेटस. ओ माई गॉड, गेल भी महारत्न है. इसके पहले कोई महारत्न कंपनी पढ़ी है क्या आपने? Yes. कौन सी? एनटीपीसी. सीआईएल? सीआईएल पढ़ी? जस्ट आस्किंग. कोल इंडिया लिमिटेड महारत्न थी क्या? ओके, डू रिमेंबर इंडियन ऑयल का कितना, इंडियन ऑयल का कितना बड़ा पाइपलाइन था? डू रिमेंबर? कुछ याद है ऐसा हमने डिस्कस किया हुआ? 11,000 समथिंग, राइट? अब आ जाओ, वापस आ जाओ. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. नाउ गेल ओन्स द कंट्रीज लार्जेस्ट पाइपलाइन नेटवर्क. द क्रॉस कंट्री 2,300 किलोमीटर हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन विद अ कैपेसिटी टू हैंडल 33.4 मिलियन मेट्रिक स्टैंडर्ड क्यूबिक मीटर गैस पर डे. टुडे द कंपनी ओन्स एंड ऑपरेट्स मोर देन 11,000 किलोमीटर कंट्री नेचुरल गैस पाइपलाइन. ओए देख, समझ रहे हो आप? ये भी 11,000 है. आप समझ रहे हो क्या? जो मेरा शक है वो यकीन में बदल रहा है. टुडे द कंपनी ओन्स एंड ऑपरेट्स मोर देन 11,000 किलोमीटर लॉन्ग क्रॉस कंट्री नेचुरल गैस पाइपलाइन इंडिया, हैविंग प्रेजेंस इन 22 स्टेट्स इन द कंट्री. इट ऑल्सो ओन्स एंड ऑपरेट्स मोर देन 2,000 किलोमीटर लॉन्ग एलपीजी पाइपलाइन इन द कंट्री एंड हैज द प्राइड टू ऑपरेट वन ऑफ द लॉन्गेस्ट एक्सक्लूसिव एलपीजी पाइपलाइन इन द कंट्री फ्रॉम जामनगर गुजरात टू लूनी इन यूपी. सो गाइस, दे आर ह्यूज. दे आर ह्यूज इन बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई कमी नहीं है. एक दिन में बना भी नहीं है सब. इट हैज टेकन अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम. कंपनी हिस्ट्री के बारे में अगर हम लोग देखें तो गेल was incorporated in August 1984 as a central public sector undertaking PSU under the Ministry of Petroleum and Natural Gas. It was formerly known as Gas Authority India Limited. So guys, इसलिए वो गेल है, Gas Authority India Limited. तो उन्होंने लोगो में चेंज नहीं किया. Gas Authority India Limited नहीं रहा नाम, अब Gas India Limited है. बट लोगो उन्होंने ज्यादा चेंज नहीं किया बिकॉज इट इज अ वेरी ब्यूटिफुली डिजाइन लोगो. दे मस्ट हैव शेल्ड मिलियंस ऑफ डॉलर्स टू डिजाइन दिस लोगो, आई होप. Okay, then let's check out the philosophy. To be the leading company in natural gas and beyond, with global focus committed to customer care, value creation for all the stakeholders and environmental responsibility. Yaar, environmental responsibility की बात हर कोई कर देता है, correct? क्योंकि triple P के बारे में हर कोई सोच रहा है. What are the triple P's? What are the three P's? Perfect, people, people, planet and profit. Perfect. Mission to accelerate and optimize effective and economic use of natural gas and its fractions for the benefit of national economy. Portfolio. Gas. Gail Gas Limited. Brahmaputra Cracker and Polymer Limited. Gail Global Singapore PTE Limited. और इनके बहुत सारे, you know, बहुत सारे joint ventures हैं. Avantika Gas Limited.
ठीक है, गेल के पास 22.5% स्टेक है अलोंग विथ एचपीसीएल। ओए एचपीसीएल कौन है रे, पता है तुमको? करेक्ट, हिंदुस्तान पेट्रोलियम। हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ उनका अवंतिका गैस लिमिटेड है, देन भाग्यनगर गैस लिमिटेड 22.5% स्टेक है अलोंग विथ एचपीसीएल, देन सेंट्रल यूपी गैस लिमिटेड 25% स्टेक इन द कंपनी अलोंग विथ बीपीसीएल। ए व्हाट इज बीपीसीएल? भारत पेट्रोलियम। ओके अलोंग विथ इक्वल पार्टनर सीयूजीएल हैज कनेक्टेड 200 कमर्शियल इंडस्ट्रियल यूनिट्स। ग्रीन गैस लिमिटेड अगेन 22.5% स्टेक है अलोंग विथ आईओसीएल। ए व्हाट इज आईओसीएल? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। अब आप समझ रहे हो गेल मैं लास्ट में क्यों पढ़ा रहा हूं? अगर आप मॉड्यूल देखोगे तो गेल बीच में ही है, लेकिन बीपीसीएल आईओसीएल का नॉलेज हमें रहता ही नहीं और उसके बिना पढ़ते तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता, इसलिए हम लोग ये लास्ट में पढ़ रहे हैं। देन इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड 22.5% स्टेक इन द कंपनी अलॉन्ग विद बीपीसीएल एज एन इक्वल पार्टनर। महानगर गैस लिमिटेड गेल हैज 49.75% स्टेक इन द कंपनी अलॉन्ग विद ब्रिटिश गैस एज एन इक्वल पार्टनर। महाराष्ट्र नेचुरल गैस लिमिटेड अलॉन्ग विद बीपीसीएल एज एन इक्वल पार्टनर। ये आ गया फिर से बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम। देन पेट्रोनेट एलएनजी लिमिटेड 12.5% स्टेक इन पीएलएल अलॉन्ग विद बीपीसीएल ओएनजीसी एंड आईओसीएल एज एन इक्वल पार्टनर। तो गाइस पेट्रोनेट में तो सबका ही इंटरेस्ट है। रत्नागिरी गैस पावर लिमिटेड जी गेल हैज 32.88% स्टेक इन द कंपनी अलॉन्ग विद एनटीपीसी एज एन इक्वल पार्टनर। वो एनटीपीसी कौन है? कम ऑन, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। त्रिपुरा नेचुरल गैस लिमिटेड 29% स्टेक इन द कंपनी एंड गेल चाइना गैस ग्लोबल एनर्जी होल्डिंग्स लिमिटेड 50% इक्वल इंटरेस्ट इक्विटी इंटरेस्ट इन द कंपनी अलॉन्ग विद चाइना गैस एज द इक्वल पार्टनर। गेल का रैंकिंग 1377th ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन लिस्ट। गेल वन द प्रेस्टीजियस सीआईआई नेशनल वाटर अवार्ड फॉर एक्सलेंस इन वाटर मैनेजमेंट आउट ऑफ द फेंस कैटेगरी। गेल पेट्रोकेमिकल यूनिट एट पाटा केम फर्स्ट इन 16 नेशनल अवार्ड फॉर एक्सलेंस एट द कॉस्ट मैनेजमेंट 2018 फ्रॉम आईसीआई, हमने दिया है आईसीआई इन पब्लिक सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग मेगा कैटेगरी। गेल इंडिया लिमिटेड विल इन्वेस्ट ओवर 45,000 crores ओवर द नेक्स्ट 5 years टू एक्सपांड नेचुरल गैस ग्रिड एंड सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क। जो सिलेंडर आते ना हमारे यहाँ उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली जैसे इलेक्ट्रिसिटी हमारे घर तक पहुंच जाती है वैसे गैस भी हमारे घर तक पहुंचेगी, ऐसा प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है। एनसीटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन आउट ऑफ दिस 32,000 crore वुड गो इन टू पाइपलाइन लेइंग एंड अनदर 12,000 crore इन सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क फॉर रिटेलिंग ऑफ सीएनजी टू ऑटोमोबाइल एंड पाइप नेचुरल गैस टू हाउस होल्ड किचन। सो गाइस दैट्स दैट। पेट्रोल का बिजनेस खतरे में है, गैस एजेंसीज का बिजनेस खतरे में है। ओके यू नेवर नो कौन सा बिजनेस ऑब्सोलीट हो जाए तुरंत से पहले। सो गाइस दैट वाज ऑल अबाउट गेल। आप जो भी स्टूडेंट्स गेल पढ़ते हो आप आखिरी में पढ़ना, थोड़ा एडवांटेज मिलेगा इज व्हाट आई फील। लास्ट इंडियन कंपनी का ओवरव्यू और ये दोनों रिस्पॉन्सिबल है उस कंपनी के लिए। कौन है ये दोनों? किसने कौन सी कंपनी बनाई इन लोगों ने? फ्लिपकार्ट बनाई है इन दोनों ने। सो गाइस लेट्स चेक आउट फ्लिपकार्ट इनकॉर्पोरेशन ईयर 2007 हेडक्वार्टर्स सिंगापुर। द लीगल डोमिसाइल इज सिंगापुर क्योंकि सिंगापुर में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस थोड़ा ज्यादा है। सिंगापुर रैंक सेकेंड इन द वर्ल्ड इन ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, इसलिए जो लीगल हेडक्वार्टर्स है लीगल डोमिसाइल है फ्लिपकार्ट का वो सिंगापुर है। फ्लिपकार्ट इज रजिस्टर्ड इन सिंगापुर। इसका ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स इज इन बेंगलुरु। को फाउंडर्स आर सचिन बंसल एंड बिनी बंसल एंड द प्रेजेंट हेड इज मिस्टर कल्याण कृष्ण मूर्ति। सो सचिन बंसल और बिनी बंसल ने अपना स्टेक बेच दिया है बट फाउंडर्स तो वही रहेंगे हमेशा। सीएफओ इज मिस्टर श्रीराम वेंकट रामन। फ्लिपकार्ट अगर हम लोग देखें तो फ्लिपकार्ट इज वॉट? फ्लिपकार्ट इज एन ई कॉमर्स कंपनी सेलिंग ऑलमोस्ट एवरीथिंग रिटेल थ्रू इट्स वेबसाइट एंड मोबाइल एप्स। Mobile app. It is founded by Sachin Bansal and Binny Bansal. It was founded by Sachin Bansal and Binny Bansal in 2007. The company initially focused on book sales before expanding into other business product categories like consumer electronics, fashion, home essentials, groceries and lifestyle. The service competes primarily with Amazon. So guys, Flipkart primarily compete kiske saath karta hai? Amazon ki Indian subsidiary ke saath. As of 2017, Flipkart held 39.5% of the market share.
Flipkart is significantly dominant in online fashion retail, which was achieved by the acquisition of Myntra. Myntra ko acquire kiya and was described as being neck and neck with Amazon in the sale of electronics and mobile phones. Flipkart also owns PhonePe, a mobile payment service based on UPI. Hai kya PhonePe use kiya aapne kabhi? In August 2018, US-based retail chain Walmart acquired 81% controlling stake in Flipkart for kitna? For $16 billion. So Walmart ne kafi sara stake kharida hai. History agar hum log dekhe Flipkart ki, so Flipkart.com. This was the first logo of Flipkart. Aisa lagta hai ekdam ghar pe banaya hua logo hai ekdam. Theek hai? Aise they were the basically Sachin and Binny Bansal were the employees of Amazon. Theek hai? Flipkart was founded in October 2007 by Sachin and Binny Bansal, who were both the alumni of IIT Delhi. IIT Delhi ke students the and formerly worked for Amazon. The company initially focused on online book sales with countrywide shipping. Following its launch, Flipkart slowly grew into prominence by 2008 and it was receiving 100 orders per day. So guys, 2008 tak 100 orders per day inko mil rahe the. So dheere dheere ye cheez jaldi better hote gaya. Har din 100 order milna hai na, bahut acha number tha ye kisi bhi startup ke liye. It expanded quickly over the years, a lot of business, acquiring a lot of business and finally sold off major stake to Walmart. Sachin aur Binny Bansal ne hi apna major stake Walmart ko bech diya. I hope you know Walmart. Agar aapko Walmart nahi pata hai, to hum log Walmart ke bare mein global companies ke segment mein zarur padhne wale. Aapka BCK ka syllabus bahut hi beautifully designed hai. अगर मुझे लगता है कि कोई भी CA स्टूडेंट अगर BC के नहीं पढ़ता है तो जरूर कुछ ना कुछ मिस करता है अपनी CA के जर्नी में. ओके, एज फार एज द कमर्शियल नॉलेज इज कंसर्न, नेम ऑफ द सब्जेक्ट सजेस्ट सो. फिलोसॉफी क्या है इनकी? गाइस बहुत ही गरीब फिलोसॉफी लगती है मुझे ये. आप विजन क्या है? टू बिकम द अमेज़न ऑफ इंडिया. दैट इज सच अ शैलो विजन. यू कैन बी बिगर देन अमेज़न. नो, व्हाई यू हैव टू कॉपी समवन? दिस इज व्हाट आई पर्सनली फील, बट इट्स अ बिलियन डॉलर कंपनी सो वी कैन नॉट कोट मच. Vision to become the Amazon of India. Mission, provide delightful consumer experience. That they do. So are you a Flipkart customer or an Amazon customer? Who are you? Flipkart or Amazon? Sir, jahan sasta mil jaye. Mokate, tum log vegetarian or non-vegetarian? Hum log mokaterian hai sir. Jahan jo mil jaye. Good, bahut badhiya. So, portfolio of the company, the catalog of products and services on the offer on the website, mobile application, range from electronics, fashion for men, women and kids, ticket booking, flights booking, home appliances, furniture and sports equipment, books, har cheez mil jati hai. Pehle to book seller hi the, Flipkart pehle books hi bechte the. Initially ekdam Amazon bhi pehle books hi bechte the. Flipkart and its subsidiaries Myntra for fashion, Jabong for fashion, PhonePe online payment channel, eCart, logistics retail, GVs and Too Good. Business and news. Sachin Bansal was awarded Entrepreneur of the Year 2013 from the Economic Times, a leading Indian economic daily newspaper. In September 2015, the two founders entered Forbes India's rich list, debuting at 86th position with a net worth of $1.3 billion each. In April 2016, Sachin Bansal and Binny Bansal were named in the Times magazine list of 100 most influential people. So guys, that's a big list to enter into. Ye list mein नरेंद्र मोदी जी जैसे लोग इंक्लूड किए गए हैं. सचिन बंसल एंड बिनी बंसल आल्सो बीइंग अ पार्ट ऑफ इट इज अ बिग थिंग. अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट इन 2014 नवंबर, फ्लिपकार्ट इज ऑपरेटिंग थ्रू अ कॉम्प्लेक्स बिजनेस स्ट्रक्चर विच इंक्लूडेड 9 फर्म, सम रजिस्टर्ड इन सिंगापुर एंड सम इन इंडिया. इन 2012 फ्लिपकार्ट को फाउंडर सोल्ड डब्ल्यूएस रिटेल टू अ कंसोर्टियम इन्वेस्टर लेड बाय राजीव कुचाल. सो गाइस दैट्स दैट, दैट्स ऑल अबाउट फ्लिपकार्ट एंड दैट्स ऑल अबाउट all the companies for today. So are we ready for the quiz? Are we ready for, we have had a company overview of Reliance. Then we also studied about, yeah, aapka favorite lunchtime SBI. We studied about Tata as well. Then we studied about chota sa company from Alamnir, Wipro. Then hamare Chris Gayle ki company, Gas India Limited. And the last one, Flipkart. So that was all for today. So shall we move on to the quiz section, guys? Tell me. Shall we? Yes, sir. All right, super cool. Let's get started. So
So, all right, guys, we have a quiz on Reliance, Tata, Wipro, Flipkart, SBI, Gale. Let's check it out. Are you ready, guys? Shall we go ahead? All right, here we go. First question. Popular brand Tanishq is a portfolio of Tata, Reliance, Flipkart, ITC. मैंने बोला था तुमको जो आंसर तुमको दिखा है उस पर ध्यान मत देना. तनिष्क, रिलायंस का बुक ओपन करो तो आपको पता चलेगा कि रिलायंस ज्वेल ये लड़ता है. इट्स अ कंपटीटर ऑफ पॉपुलर ब्रांड्स लाइक तनिष्क, मोयरा, जिली एंड व्हाट नॉट. तो आंसर रिलायंस इज अ रॉन्ग आंसर. ठीक है, करेक्ट आंसर इज टाटा. जो टीए है ना तनिष्क में, वो टाटा का टीए है. ठीक है, कोई बात नहीं, चलता है. लेट्स चेक आउट द लीडर बोर्ड पोजिशन. वेल डन अद्वय, वेरी गुड, वेरी हैप्पी. अद्वय, निरंजन, ओम, प्रथमेश, हर्ष, सुयश, रुद्रा एंड अथर्व. वेल डन ऑल ऑफ यू. सो जिन लगा कि आंसर लीक हो गया है, सर को तो समझता ही नहीं है, गलती से दिख गया तो तुमको आंसर गलत था. वो कोई बात नहीं, जैसे पाकिस्तान को फाइनल में आई नहीं है, वो उनको लाया गया है, वैसे तुमको रिलायंस दिखाया गया था. कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं. तो सीए एग्जाम में चीटिंग बिल्कुल काम नहीं आती, ये मैं कहना चाहता हूं आपको. योर ब्रेन विल ऑलवेज हेल्प यू, रिमेंबर. लेट्स मूव अहेड, नेक्स्ट क्वेश्चन. हियर वी गो, ट्राई टू मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट. स्वच्छ बेलूर मठ वॉज अ सीएसआर प्रोजेक्ट बाय टाटा, रिलायंस, विप्रो, एसबीआई. बताया था तुमको मैंने, बेलूर नाम के गांव में टॉयलेट्स बनाए थे एसबीआई ने. ध्यान दे तुम लोग, फॉरेन स्टूडेंट्स गॉट इट करेक्ट. Not unhappy to be honest. Niranjan has got it wrong. Harsh has got it wrong. Prathamesh has got it wrong. Om and Adwaya did well. Okay. Well done, Adwaya. You were the fastest again. Well done. Very well done. Adwaya, Om, Rudra, Atharv. These are the people. Okay. To lose this quiz. Because you already have a lead. Three more questions to go. Come on, guys. Just nail it. Don't get it. Don't lose it. Arnav, I cannot see you. And this is very disappointing. Snehal, I cannot see you. This is very disappointing. Ninad, I cannot see you. This is very disappointing. Here we go. Natarajan Chandrasekaran is the chairman of which company? It's Tata, Reliance, Wipro, Gale. आपने अगर रनिंग नोट्स बनाए होंगे क्लास के साथ, बिल्कुल आपको याद रहेगा. And I'm very sure a lot of people will get it right. I'm very sure. Yes, guys, a lot of people have got it right. टाटा इज द करेक्ट आंसर. ये तो सब फेक दिया है. अरे रिलायंस का चेयरमैन नटराज चंद्रशेखर है, तो मोटा भाई क्या करेंगे फिर वहां पे? कैसे हो तुम लोग यार? गॉड. अद्वय आई गेस वाज द फास्टेस्ट. नो, निरंजन वाज द फास्टेस्ट इन दिस क्वेश्चन. सो अद्वय, ओम, निरंजन, वेल डन निरंजन, एकता, सारंग, स्नेहल, रुद्रा, निनाद, अथर्व, सुमंत एंड सुयश. चलो गाइस, सो अद्वय एंड ओम, दीज आर द गाइस to be won over. Let's see, two more questions to go, guys. Come on, here we go. Which of the following is not a Maharatna company? Not a Maharatna company. Gale, Coal India Limited, NTPC, Power Grid. The answer is Power Grid. अरे गेल महारत्न, आज ही तो पढ़ाया ना गेल महारत्न, और आपको गेल पढ़ाते पढ़ाते ये भी सिखाया था कि कोल इंडिया लिमिटेड भी महारत्न है, एनटीपीसी भी महारत्न है. तो दिखाया मैंने आज के लेक्चर में आपको, तो फिर भी गलत हो गया. Power Grid is the correct answer. गाइस स्क्रीनशॉट ले लो इस क्वेश्चन का प्लीज.
The last question, guys, but before that, let's check out the leaderboard. Oh God, whom has lost it at the wrong moment? Adwe, you just have to get this answer correct. You just have to get this answer correct. You will be the winner of this quiz. Niranjan, ठीक है, अद्वय का अगर गलत हो जाता है और आपका सही हो जाता है 800 पॉइंट से ज्यादा में, तो आप फर्स्ट आ सकते हो. एंड स्नेहल के पास भी एक आउटसाइड चांस है अद्वय को हराने का, और उनके पास भी, अदरवाइज एल्स नो वन कैन विन ओवर अद्वय. ओके अद्वय, आपको सिर्फ आंसर करेक्ट करना है, टेक योर ओन टाइम. निरंजन, वेल डन बेटा, बहुत अच्छा. स्नेहल, यू हैव टॉपर ऑफ द क्विज टिल नाउ. लेट्स सी वेदर यू कैन मेक अ पाकिस्तान आउट ऑफ योरसेल्फ. लेट्स सी. Here we go, guys. The last question. Om, I'm very happy with your performance. Ninad, I'm not happy with your performance. Ekta, you could have done better, is what I feel. Sarang, very well done, beta. Let's see. The last question. Here we go. Operational headquarter of Flipkart is in Singapore, Mumbai, Delhi, Bangalore. ये क्वेश्चन फंसाने वाला क्वेश्चन है. मैंने पहले ही कहा था, ये क्वेश्चन फंसाने वाला क्वेश्चन है. ऑपरेशनल हेडक्वार्टर पूछा है उन्होंने. ऑपरेशनल हेडक्वार्टर इज इन बैंगलोर. उसका लीगल डोमिसाइल सिंगापुर है. तो ये 12 लोग, ये मुंबई वाले, तो तुम तो भाई, तुम तो नशा करके आए हो क्लास में, तुम्हारा तो ध्यान ही नहीं है क्लास में. ठीक है, सिंगापुर वालों, आपको थोड़ा बहुत क्लास में ध्यान है, पूरा ध्यान नहीं है. और जिन्होंने बैंगलोर किया है, ऑपरेशन हेडक्वार्टर्स है, सिंगापुर लीगल डोमिसाइल है, आपका पूरा पूरा ध्यान था. आप इंटर के लिए रेडी हो, ट्रस्ट मी. सो गाइस, दैट्स दैट. ऑलराइट, सो ही इज द विनर ऑफ टुडेज क्विज. अद्वय इज फर्स्ट, Snehal is second. Snehal was the winner of the last two quizzes. Om is third. Ninad was the fastest in this question. He is fourth. Kalpesh, Niranjan, Rudra, Harsh, Bhumi and Atharva. Well done, guys. All of you, very, very, very well done. Congratulations. Hamare kuch set of global companies bachi hai, which we shall do it in the next lecture. Guys, thank you so much. This is Pavan Gaga signing off. So in the next video with the new set of companies, they will be the global companies to be seen now. आप लोग as a chartered accountant global companies में भी आपकी placements होती है, तो हमें उन companies के बारे में थोड़ा knowledge चाहिए, foundation से ही होना चाहिए. What say guys? जाओगे क्या वहां तक? जाओगे क्या? जल्दी बोलो. Yes. I hope so, guys. I wish you all the best. Keep working, keep studying. See you in the next video. Take care, study well. Bye bye, guys.